इंदिरा गांधी ने बोला था एक बार कि बिग प्रॉब्लम सॉल्व देमसेल्फ। उनको कोई उन प्रॉब्लम को ठीक नहीं कर सकता है। आप कितना ही सोच ले, रात भर अपना टाइम वेस्ट कर लें कि ये इसराइल का अगर वॉर चल गया तो मेरे शेयरों का क्या होगा, आप इसराइल के वॉर को खत्म नहीं कर सकते। तो खत्म करके रात को मजे से 2 पैक मार के सो जाओ, इसमें क्यों अगर उसमें उसमें अपना टाइम खराब नहीं करने का। तो मेरा मतलब है कि वो मैनेजमेंट को सोचने दो। आप एक चीज सोचो, इसराइल का वॉर हो गया या यूएस का रिसेशन हो गया, आपने जिस कंपनी में इन्वेस्ट किया वो बंद हो गई क्या, उसको सोचना चाहिए मैनेजमेंट को ना, जिसके बारे में 50%, 60%, 75% शेयर्स है। आपके पास में 0.00001% शेयर्स है और आप कंट्री को डुबा रहे हो। आप उसको, आपको लगता है प्रलय हो जाएगी। आपके 500 शेयर में आप वर्ल्ड वॉर 3 करवा लोगे आप अपने पास। आप बोल रहे हो कि मेरी कंपनी खत्म हो जाएगी, कंट्री खत्म हो जाएगी, मेरे शेयर, मेरे 50,000 रुपए का पोर्टफोलियो का क्या होगा। अरे भैया ऐसा मत कर, जरा सा समझने की चेष्टा कर। कंपनी चल रही है उसको चलाने दो, यूएस का वॉर बाइडेन को सोचने दो, इंडिया में क्या हो रहा है मोदी को सोचने दो, आप अपना पोर्टफोलियो संभालो।